खांसी के घरेलू उपाय। खांसी जुकाम हर बदलते मौसम के साथ आने वाली समस्या है। खांसी बैक्टीरियल या वायरल इन्फेक्शन, एलर्जी, साइनस इन्फेक्शन या ठंड के कारण हो सकती है, लेकिन हमारे देश में हर परेशानी के लिए लोग डॉक्टरों के पास नहीं जाते। हमारी ही किचन में कई ऐसे नुस्खे छिपे होते हैं जिनसे खांसी जुकाम जैसी छोटी मोटी बीमारियां दूर हो जाती हैं। तो आइए हम आपको बताते हैं खांसी जुकाम में रामबाण ये घरेलू नुस्खे। खांसी के 11 बेस्ट घरेलू उपाय। शहद, नींबू और इलायची का मिश्रण। आधा चम्मच शहद में 1 चुटकी इलायची और कुछ नींबू के रस की बूंदें डालिए। इस सिरप का दिन में 2 बार सेवन करें। आपको खांसी जुकाम से काफ़ी राहत मिलेगी।